दोस्तों, अगर आप में हिम्मत है तो ये बताओ कि इसे काटने के बाद शिमला मिर्च निकलेगा या फिर सेव फल। अगर आपको लगता है कि इसके काटने के बाद शिमला मिर्च निकलेगा तो कमेंट करें ए, और अगर आपको लगता है इसे काटने के बाद सेव फल निकलेगा तो कमेंट करें बी। मेरे डॉगी ने तो ए चूज़ किया है। अगर आप सलमान खान से प्यार करते हैं तो लाइक करें, और अगर माँ से करते हैं तो सब्सक्राइब करें। देखते हैं अब क्या निकलेगा। इसमें तो शिमला मिर्च था। मेरा डॉगी जीत गया है। और आप?